ब्लो ड्रायर करने से बाल डैमेज होते हैं। सी हाउ आई बर्स्ट दिस मिथ इन अ डिफरेंट वे। बालों की दुनिया में एक कहानी है प्यारी, ब्लो ड्रायर की हीट क्या है भयंकर भारी। पर घबराओ मत मेरे दोस्त, सुनो ये बात, टेक्निक से है सब, नहीं है चिंता की बात। ड्रायर को ऐसे रखो ना ज्यादा दूर ना ज्यादा पास, हीट शील्ड का इस्तेमाल बालों का है साथ। कूल सेटिंग और थोड़ा अंदाज प्यारा, ब्लो ड्रायर करो खुल के, बिना चिंता बिना सहारा।